माँ ये तो नया चावल है। खीर बनाए नहीं लेंदी हैं? बना लेंदी माँ बार हो गई थी फिर मैं अपनी बने। दर्द भाई चढ़ा दे उसमें चढ़ा दे, हम तो फिर कट्ठा ही ला करूं। अच्छा ये चावल माँ एक बार छोड़ी नहीं देगी। क्या हो गया गाँव आर्ट आँख चतरा है। हाँ तेरा कमरा में एक झांकी सी है छोटी सी जा आड़ा है। नाला सा हाँ। उसमें वकी में दिखे जा है दिखा है। दिखा आवाज लावत ने ना आवाज तो नहीं मिलेगा। आवाज पड़ दी हो वो मने नू लग जा जानो को रुके मारे फिर उसने मैं ओके को मैं मतलब वो साफ भी नहीं सुना से वो बैम सा लग गया भाई कोई आवाज पड़ा है। पितरों का बेटा जब तक तेरी सासू पितर न बांधी नहीं सासू पा लेगा नाम ले रही और फिर बड़ा कुकर हो गया उसका। मेरी दादा से तो क्या करती हाँ जाता हो गया क्या तो है तुम्हारे मैं मेरी दादी से भी पर जाता हो गए। हाँ बस जाता हो गए बेबे तेरे सासू नहीं दोगी तेरे को नहीं होगी तू कुकर दो के इतना 5-6 साल हो गया ना ना मैं जाऊं तो हूं दो करना किसके गिला मेरा बेटे उजाड़ कित जाओ थान पे। हाँ। लेकिन आई तो कोनी फायदा तो कौन देना अगर तेरा पितर राज्य होंदा तेरे पे ना तो तेरा ऊपर दबाव पे ना तेरे गला गंदे काम कर ना तेरा पैर खचर 5 साल हो गए ना तो नींद आंदी बीमार रह जाऊं कदे दवाई गोली बंदे नहीं होंदी आराम भी लाग जा दिन भी चढ़ जावे। हाँ गड़बड़ हो जाएगी कुछ दिखन लग जाए गड़बड़ हो गई। एक तो इनका ना जो मैं बताऊंगी कर लेगी तू घर में। हाँ तेरे सासू रोला तो नहीं करा ना 1.25 महीना के बाद गोद भर दूंगी मैं माई ने चाह तो सब बढ़िया बढ़िया होगा छोरा छोरी की मेरे कोई गारंटी नहीं भाई ना कुछ हो जाए ठीक है ना जेठा मुठा कुछ भी हो जाए माई रानी सब तेरे पे बैठा रहा आड़ा बैठा रहा वो आड़ा बैठा रहा ये भी भारी रहा है दुख के जाए ये चीजें जो आड़ा बैठा वो जाता ये भी वो करेगी ना इसमें आपको फर्क पड़ता चला जाएगा। तागा दूंगी तागा देंगे वो पाछा हट जाएगा पाछा हट दे इसका शरीर नॉर्मल हो जाएगा। अर्जी लानी क्या करनी है लगा दे उड़न अर्जी माई का सुख शांति की माई रानी। और बता तेरा भाई ने दारू पीनी छोड़ी कि नहीं छोड़ी ले ले माँ थोड़ी थोड़ी तक मैंने बात जो कर गानी नहीं लेनी चाहिए। तुम्हारे चटवा दे बड़ा भी तो छोड़ गया वो चला अच्छी बात है छोड़ गया तो वो भी छोड़ जाएगा धीरे धीरे छोड़ जाएगा किधर इस तरह। चल भाई खुश रखा माई रानी माँ भगवती कल्याण करे। माँ एक बार खातर भी तक दे दे सबने खातर भी बार भी तरह ले जाती जब दिए तो पचला हफ्ता है ये के फिर फोटो वाला कर दे बेटा नून करवा ले जा करवा ले तेरा फोटो वाला काम से करना है तो परमात्मा है हम तो रास्ता बता सका था ना।